बहुत कमज़ोर हो गया मुर्गा। थोड़ा आगे ला इधर, यहाँ पे मेरे, हाँ यहाँ ठीक है। ये मुर्गा है जी, ये हमारा ब्रीडर मुर्गा, फेवरेट मुर्गा। तो ये देखिए इसको, बहुत कमज़ोर, टांगों में बिल्कुल वज़न उठा ही नहीं रहा, तो सिर्फ खड़ा हुआ है, अभी पता नहीं किस तरह खड़ा हुआ है। तो इसको अभी हम इंजेक्शन लगाते हैं। ठीक हो गई, पहले हम इसको थोड़ा कुछ खिलाएंगे। टिकटॉक में हमारा गोंदल असील 47 के नाम से हमारा उधर अकाउंट है, तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो ये ज़रा पकड़ें इसको। ये हम कैप्सूल बनाए इसके लिए। आपको बताते हैं गोली किस तरह बनती है। फोटो ले ले साइड से। अच्छा।